रुको। पब्लिक में शर्म के मारे अपनी छींक को नाक दबाकर कभी मत रोकना। ये कोई मैनर्स नहीं बल्कि बहुत बड़ी बेवकूफी है। जब आप नाक और मुंह बंद करके छींक को जबरदस्ती रोकते हैं तो प्रेशर बाहर निकलने की बजाय कानों की तरफ वापस जा सकता है। ये लौटता हुआ हाई प्रेशर कान के पर्दे को नुकसान पहुंचा सकता है। कुछ मामलों में अंदरूनी चोट भी हो सकती है। इसलिए छींक को कभी मत रोको। बस रुमाल या अपनी कोहनी का इस्तेमाल करो और इसे बाहर आने दो। शरीर से खिलवाड़ मत करो।